कुरान में हवा और आंधी दोनों अल्लाह की निशानी के तौर पर बयान हुए हैं। कभी वो नर्म और ज़िंदगी बख्श बारिश लाने वाली खुशगवार हवा है और कभी तबाहकुन आंधी बनकर आती है। ये हमें याद दिलाती है कि क़ुव्वत और रहमत दोनों अल्लाह के हाथ में है। वो चाहे तो एक ही चीज़ से ज़िंदगी दे और चाहे तो उसी से आजमाइश दे। इसमें इंसान के लिए सबक है कि कुदरत की हर क़ुव्वत दरअसल अल्लाह के हुक्म की मोहताज है।